हेलो फ्रेंड्स, मैं मनमोहन मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूँ कृष्ण दुर्योधन संवाद में। मैत्री की राह समझाने को, अंतिम संकल्प सुनाने को भगवान हस्तिनापुर आए, शांति का संदेशा लाए। हे दुर्योधन, तुम बोलो वीर महान, पांडव का क्या तुम हर सकते प्राण? पांडव तो सत्कर्म पर हैं, वह तो निज धर्म पर हैं, तुम उन्हें नहीं पहचानते, धर्म को तुम नहीं जानते। क्या धर्म केवल मारने और मरने में है, खड़ उठाकर केवल लड़ने में है? सच्चा वीर वही हो पाता है जो धर्म के लिए मारता और मरता है। सच्चा वीर जब आता है, अंधकार सारा छट जाता है, हुंकार से डरता है पवन, यमराज भी शीश नमाता है। धर्म वही समझ पाता है जो सच्चा वीर बन पाता है। तू बता दे आज दुर्योधन, तू कौन से पथ पर है सुयोधन? वीर मैत्री की राह को नहीं ठुकराते हैं, सत्कर्म सदा कर जाते हैं। जो वीर केवल युद्ध को उत्तम मानता है, वह धर्म को नहीं जानता है। दुर्योधन, तुम 5 ग्राम भूमि भी नहीं दे पाते हो, मैत्री प्रस्ताव ठुकराते हो। दुर्योधन, तुम चाहो तो युद्ध नहीं हो पाएगा, शांति से सब हो जाएगा, निर्दोष नहीं मरेंगे इस युद्ध में, बंधु बंधु से नहीं लड़ेंगे इस युद्ध में। तुम मुझे धर्म सिखलाता है, उल्टा मुझ पर खड्ग उठाता है। जब लाक्षागृह में आग लगी, क्या धर्म था वह? जब पांचाली बीच सभा में निर्वस्त्र हुई, तो ले अंतिम बार सुनाता हूँ, रड़का दिन बतलाता हूँ। टकराएंगे दो वंश जहाँ, फूटेगी अश्रु की धार वहाँ, भूधाराएं भी फट जाएंगी, हस्तिनापुर उसमें समा जाएगी। तू क्या जानता है कि युद्ध सुखदाई होगा, अहिंसा पर हिंसा परदाई होगा? यह सुन दुर्योधन अधीर हुआ, खड्ग उठाकर खड्ग लेकर वह गंभीर हुआ। उल्टे भगवान को बांधने चला, असाध्य को वह मूर्ख साधने चला। सच है जब नाश काल मुख दिखलाता है, मनुष्य की मति को भरमाता है। हरि ने बीच सभा में हुंकार किया, अपना स्वरूप विकराल किया, भूधरा काल सृष्टि शेष नाग डोले। भगवान क्रुद्ध होकर बोले, ला अब जंजीर बढ़ाकर साध मुझे, आ दुर्योधन बांध मुझे। यह देख अनागत काल, देख मुझ में विलीन संसार, देख यह देख सृष्टि का आदि सजन, यह देख रावण का मरण, यह देख वह मल्ल युद्ध कारण पड़ा हुआ है कंस जिधर, यह देख अग्नि का प्रखर तेज, यह देख वीरों की भूमि अनेक। सतकोटि चंद्र है मुझ में, सतकोटि ब्रह्मा है मुझ में, यह देख शेष नाग का फन, यह देख समुद्र मंथन का वह क्षण। जब जब मैं हलाहल पीता हूँ, शिव शंभु मैं हो जाता हूँ। यह देख, देख यह जन्म का चक्र, देख यह मरण चक्र, सब जन मुझी से पाते हैं, फिर लौट मुझी में आते हैं। सहस्त्र सूर्य का तेज प्रखर, सब है मेरे मुख के अंदर। सत सूर्य देख, सत चंद्र देख, मेरा यह मुख विशाल देख। सब काल मुझी में जनते हैं, यमराज मुझी में पलते हैं। यह देख देवेंद्र का रूप देख, यह देख राम का विनीत देख। सब धर्म मुझी से बनते हैं, सत्कर्म मुझी से बनते हैं। मैं जब जब मूंदता हूँ, लोचन छा जाता है घनघोर पवन, मृत्यु तांडवी मचाती है, घनघोर पवन वह आती है। यह देख रण हस्तिनापुर का, यह देख विधवाओं की पुकार, यह देख अनाथ बाल गोपाल, यह देख धनुष की टंकार, यह देख कर की लाश पड़ी, यह देख भीष्म की सांस गली। क्या भीष्म जब सया सोएगा, क्या उस दिन तुम रोएगा? यह देख लाशों की कतार लगी, तुम स्वयं को इसमें कैसे पहचानेगा? क्या तुम भूधरा के फटने पर ही मानेगा? यह देख कड़कती बिजलियों की पुकार, यह देख मेघों का हुंकार, सब जन्म मुझी से पाते हैं, सृष्टि की प्यास बुझाते हैं। मैं नहीं चाहता हूँ यह जग पांडव को भूले कायर समझकर, इसलिए मैं तुझे समझाता हूँ। चक्र नहीं उठाता हूँ, चक्र उठा लिया यदि मैंने, होगी जय जयकार भुवन में, पांडव को भूल सब जाएंगे, वे कायर ही कहलाएंगे। तुम वीर नहीं, धिक्कार योग्य प्राणी है दुर्योधन, तुम कुरु वंश का कलंक, बड़ा अभिमानी है। अब ले मैं अंतिम संकल्प सुनाता हूँ, अब याचना नहीं रण होगा, पांडव का यह समर होगा। तू देखता खड़ा रह जाएगा, पांडव को जीत न पाएगा, तेरे मरेंगे वीर उधर, पांडव की होगी जय जयकार जिधर। तू युद्ध को रोक न पाएगा, खड़ा देखता रह जाएगा, सब बंधु बंधु को मारेंगे, खूनों की नदी बहाएंगे। यह रण ऐसा होगा जो हुआ नहीं कभी जैसा होगा, भविष्य में लोग इसे पहचानेंगे, महाभारत के नाम से जानेंगे। सभा सब सन्न मौन हुई, दृश्य देख यह भूधरा भी धन्य हुई। दो नर केवल आघाते थे, धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे।